वादी कश्मीर के अंदर जितने भी फार्मर्स हैं उन्हें काफी तर नुकसान झेलना पड़ा है। कल रात आपको बता दूं कि तेज बाढ़ आने की वजह से और इसी के साथ साथ ओले पड़ने की वजह से वादी कश्मीर के जितने भी बाग बगीचे वगैरह हैं और फसल की जितने भी फसलें हैं वो तबाह और नेस्तो नाबूद हो चुके हैं। कुलगाम के अंदर बात करेंगे या फिर शुपियान के अंदर इस वक्त वादी कश्मीर के जितने भी फार्मर्स हैं वो परेशान हाल हैं। जिस तरीके से कल रात का मौसम रहा है उसको लेकर काफी ज्यादा लोग जो है वो आप बाकायदा तौर पर डर और सहम गए हैं। मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा जितनी भी फसलें थी वो तबाह हो गई, किसान परेशान हैं और ऑर्चर्ड्स के जितने भी बाग यानी कि जितने भी ऑर्चर्ड्स हैं, जितने भी सेबू के बाग थे, एप्पल्स के बाग बगीचे थे, वो भी जितने भी फल वगैरह थे वो बाकायदा तौर पर उन पेड़ों से जो है वो नीचे बाकायदा तौर पर इस तक बिखरे हुए हैं। तो फिलहाल के तौर पर मैं आपको कुल मिलाकर बात ये कहूँ कि जितने भी वादी कश्मीर में बाग बगीचे के साथ कामकाज करते हैं, हालांकि जम्मू कश्मीर की खासकर कश्मीर की बात करें तो 70% आबादी जो है इसी पर अपना रोजगार चलाती है और अभी जिस तरीके से तमाम जितने भी फार्मर्स हैं वो बहुत ही ज्यादा परेशान हाल है और इसी के साथ साथ ये भी कहा जा रहा है उनकी तरफ से कि इंतजामिया को कोई कड़ी से कड़ी कदम उठाया जाए ताकि उनको रियायत मिल जाए, राहत की सांस मिल जाए। तो फिलहाल के तौर पर जितने भी बाग बगीचे हैं वादी में कश्मीर में, जितने भी फल वगैरह हैं या फिर इसी के साथ साथ जितने भी ऐसी जगहें हैं जहां पर सेबे वगैरह का कारोबार होता है, खासकर कुलगाम की बात करें, शुपियान की बात करें, तो वो बिल्कुल नेस्तो नाबूद हो चुके हैं, तबाह हो चुके हैं। क्योंकि इस वक्त फल का जो सीजन है वादी कश्मीर की कई सारी आबादी जो है इसी के पे डिपेंड है और सेबू के कारोबार करके वो अपना रोजगार चलाते हैं। मगर आपको बता दूं कि तेज तरीन फ्लैश फ्लड की वजह से और इसी के साथ साथ ओले पड़ने की वजह से वादी कश्मीर की फसल बिल्कुल तबाह हो चुकी है। कुलगाम की बात करें, जितने भी किसान हैं वो परेशान हैं, जितने भी फार्मर्स हैं वो परेशान हैं। कुलगाम के इस शुपियान की बात करें, जितने भी सेबू के साथ कारोबार करते हैं वो भी इस वक्त परेशान हाल है। फिलहाल के तौर पर जम्मू कश्मीर इंतजामिया से राहत की सांस एक लगा रहे हैं। तमाम जितने भी फार्मर्स हैं वो इल्तिजा कर रहे हैं जम्मू कश्मीर इंतजामिया से कि उनका कुछ सोचा जाए, क्योंकि इस वक्त वादी कश्मीर में फल का सीजन है और फल जो है इस वक्त तबाह हो चुका है। और इसी के साथ साथ जितनी भी फसलें वगैरह हैं यानी कि जो भी वगैरह फसलें के साथ कारोबार करते हैं वो भी इस वक्त बहुत ही ज्यादा परेशान है, क्योंकि फसलों में जो भी उनका होता था यानी कि जो चावल वगैरह निकलते वो भी इस वक्त जो है वो बाकायदा तौर पर खराब हो चुकी हैं। तो फिलहाल के तौर पर जितने भी फार्मर्स हैं वो इस खबर को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाए, इंतजामिया तक पहुंच जाए, ताकि तमाम जितने भी फार्मर्स हैं वादी कश्मीर में चाहे फल के साथ जुड़े हों, कारोबार करते हों फल का, या फिर इसी के साथ साथ मुख्तलिफ चीज़ों में काम करते हों, या खासकर बाग बगीचे की बात करूँगा। देखते रहिए द टाइपराइटर जावेद खान।